नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं राजस्थान पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी 2022, ग्राम विकास अधिकारी वैकेंसी 2022, आरएस प्री एग्ज़ाम 2022, एसएससी जितने भी कंपटीशन एग्ज़ाम है इसमें करंट अफेयर्स के बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं कौन कौन से करंट अफेयर्स बेसिक नॉलेज के लेवल पर पूछे जाते हैं। तो कौन क्या है, फर्स्ट में हम जान लेते हैं कि भारत का राष्ट्रपति कौन है। तो भारत का राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद है। भारत का राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू। और प्रधानमंत्री कौन है? श्रीमान नरेंद्र मोदी। श्रीमान नरेंद्र मोदी का पूरा नाम क्या है? श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी। मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो न्यायमूर्ति नूतनपति वेंकट रमन। भारत के महान्यायवादी कौन है? के वेणुगोपाल हैं। भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता। भारत के तुषार मेहता क्या है? सॉलिसिटर जनरल हैं। ठीक है। और लोकसभा देश के पहले लोकपाल कौन है? देश के पहले लोकपाल है न्यायमूर्ति पीसी घोष। सर्वोच्च सेनापति किसे कहा जाता है? राष्ट्रपति को सर्वोच्च सेनापति कहा जाता है, श्री रामनाथ कोविंद। थल सेना अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद रनाडे। नौसेना अध्यक्ष हैं एडमिरल राधाकृष्ण हरि कुमार। वायुसेना अध्यक्ष हैं विवेक राम चौधरी, एयर चीफ मार्शल विवेक राम चौधरी। महानिदेशक सैन्य संचालन समिति के अध्यक्ष एल लेफ्टिनेंट जनरल बीएस राजू। सभापति, राज्यसभा का सभापति कौन है? एम वेंकैया नायडू। जो उपराष्ट्रपति होता है वही सभापति कहलाता है। उपसभापति, राज्यसभा का उपसभापति कौन है? नारायण सिंह, हरबंश नारायण सिंह। महासचिव, राज्यसभा का महासचिव कौन है? पीसी मोदी। नेता सत्ता पक्ष, राज्यसभा का नेता कौन है? पीयूष गोयल। लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। महासचिव लोकसभा अध्यक्ष उत्पल कुमार सिंह। नेता सत्ता पक्ष लोकसभा नरेंद्र मोदी। नेता कांग्रेस लोकसभा अंजीर रंजन चौधरी। भारत के नियंत्रण महालेखा परीक्षक सीएजी कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। सीएजी की फुल फॉर्म क्या है? भारत के नियंत्रण महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया। मुख्य सांख्यिकीविद कौन है? चीफ स्टैटिस्टिक्स ऑफ इंडिया सीएसआई कौन है? जीपी समता। मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्र। आयुक्त निर्वाचन आयोग राजीव कुमार अनूप चंद्र पांडे। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल। मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार, भारत सरकार के मुख्य सलाहकार कौन है? वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन। मुख्य आर्थिक सलाहकार भारत के कौन है? नागेंद्र स्वर्ण। सलाहकार प्रधानमंत्री पीके मिश्रा। चेयरमैन प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद के कौन है? तो विवेक देवराय। कैबिनेट सचिव राजीव गोपा। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला। वित्त सचिव है टीसी सोमनाथन। रक्षा सचिव अजय कुमार। गृह सचिव अजय कुमार बल्ला। कार्यवाहक मुख्य सतर्कता आयोग हैं सुरेश एन पटेल। मुख्य सूचना आयुक्त वाई के सिन्हा। महानिदेशक राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए कौन है? कुलपति सिंह। निर्देशक रिसर्च एंड एनालिटिक्स कौन है? सामंत कुमार गोयल। निर्देशक केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई सुबोध कुमार जायसवाल। निर्देशक प्रवर्तक निर्देशालय सचिव कुमार मिश्रा। महानिदेशक नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो सत्यनारायण
प्रधान। महानिदेशक BRO सीमा सड़क संगठन कौन है? राजीव चौधरी। महानिदेशक सशस्त्र सीमा बल SSB संजय अरोड़ा। महानिदेशक सीमा सुरक्षा बल BSF पंकज कुमार सिन्हा। महानिदेशक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल CRPF कौन है? कुलदीप सिंह। महानिदेशक इंडो तिब्बती सीमा सुरक्षा ITBP संजय अरोड़ा। महानिदेशक राष्ट्रीय कैडेट कोर NCC गुरवीपाल सिंह। महानिदेशक भारतीय तट रक्षक बल ICG वीरेंद्र पाल सिंह। महानिदेशक केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल CIFSF के महानिदेशक कौन है? शीलवर्धन सिंह। महानिदेशक राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड NSG गणपति। राष्ट्रीय आपदा मोर्चा बल NDRF अतुल कर्णवाल। महानिदेशक रेलवे सुरक्षा बल संजय चंद्रन। महानिदेशक असम राइफल्स चंद्रन नायर। महानिदेशक राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी LS सिंह। अध्यक्ष नीति आयोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष नीति आयोग राजीव कुमार। CEO नीति आयोग अध्यक्ष CEO नीति आयोग अमिताभ कांत। अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग प्रदीप कुमार जोशी। अध्यक्ष कर्मचारी चयन आयोग S कुमार। अध्यक्ष 21वें वित्त आयोग के अध्यक्ष, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 21वें वित्त आयोग के अध्यक्ष पूछा जाएगा, बलराम सिंह चौहान। अध्यक्ष राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग सुरेंद्र चंद्र शर्मा। अध्यक्ष राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग भवान लाल साहनी। अध्यक्ष राष्ट्रीय महिला आयोग रेखा शर्मा। अध्यक्ष राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण प्रियांक कानूनगो। अध्यक्ष विश्वविद्यालय अनुदान आयोग डॉक्टर MJ कुमार। तो ये करंट अफेयर्स से हमने डिस्कस किया है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।